वैसे ये देखें, ये मेरे पास इस वक्त कागज़ का टुकड़ा है, बरीक कागज़ नहीं है, एक गत्ता है नॉर्मल, ठीक है। इसका मैं इस्तेमाल करने जा रहा हूँ और इसी का ही आपने घर पर इस्तेमाल करना है, ठीक है। यही तरीका है। इसी के साथ जो है मैं आपको दिखाऊंगा कि आपने कैसे जो है वो इस हैंड क्रैंक को घर पर ठीक करना है। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपकी मशीन की हत्थी, इसको के हैंड क्रैंक बोला जाता है, इसका ये हैंडल, ठीक है, इसको बोलते हैं हैंडल हत्थी। अक्सर बाज़ औक़ात ये इसमें बहुत जो है वो ढीला हो जाता है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। तो जब इसमें प्ले बन जाती है, ये इसमें थोड़ा सा ढीला होता है, तो मशीन को चलाते वक्त बहुत आवाज़ पैदा होती है। तो इसको कैसे जब ठीक करना है, आपने इस पूरी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। चैनल पर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए जी, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को कि कैसे जो है वो इसको ठीक करना है। सबसे पहले तो अगर इस जगह पर कोई पेच वगैरह लगा है तो आपने इसको खोलना है, ठीक है जी। ये मैं इसका ये पेच लगा, ठीक है, ये पेच खोल लूँ। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जो है वो ठीक करना है और किस चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी, और वो चीज़ आपको बहुत ही आसानी के साथ घर पर ही आपको जो है वो मिल जाएगी। वैसे ये देखें, ये मेरे पास इस वक्त कागज़ का टुकड़ा है, बरीक कागज़ नहीं है, एक गत्ता है नॉर्मल, ठीक है। इसका मैं इस्तेमाल करने जा रहा हूँ और इसी का ही आपने घर पर इस्तेमाल करना है, ठीक है। यही तरीका है। इसी के साथ जो है मैं आपको दिखाऊंगा कि आपने कैसे जो है वो इस हैंड क्रैंक को घर पर ठीक करना है। तो आप जो है वो घर तो आप किसी भी किस्म का जो कागज़ का टुकड़ा है वो आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए, जैसे मैं इसको कर रहा हूँ ऐसे ही आपने जो है वो इसको करना है। इसकी 3-4 तहें जो वो आपने बना लेनी है, इसको फोल्ड कर लेना है, ठीक है जी। ये देखें, और उसके बाद फिर इसको इस तरह डबल आपने जो वो कर लेना है, ठीक है जी। बाकी इसको डबल करना है या सिंगल करना है वो बाद में पता चलेगा। ये देखिएगा, ऐसे आपने जो वो इसको ऊपर करना है, ठीक है जी। और इस जगह पर आपने जो वो इस कागज़ को रखना है, इस गत्ते को। अच्छा, इस तरह इसको रखने के बाद अब इस हैंडल को हम जो वो इस जगह पर ले आएंगे, ये देखें, ठीक है जी। अच्छा, इसमें एक चीज़ है, ये देखें, ये पेज का सुराख है, ठीक है। अब ये आपने इतना गत्ता जो है वो इतना कागज़ इसके नीचे देना है कि ये बिल्कुल सुराख भी इसका जब वो बंद ना हो, मतलब कि इतना ज़्यादा गत्ता नहीं देना कि इसका हैंडल सुराख इस पेज के सुराख के आगे आ जाए, ठीक है। और इतना आपने देना है कि ये हैंडल भी नीचे हो। जब पेज टाइट करें तो वो पेज इस हैंडल को भी टाइट करे और गत्ते को दबा के रखे, इसके ऊपर दबाव डाले, ठीक है जी। और ना ही आपने इतना कम देना कि ये बिल्कुल फिर वैसा ही हो जाए जैसे पहले था, ठीक है। अगर कम आप गत्ता देंगे तो फिर ये वैसा ही हो जाएगा जैसा ये पहले शुरू में इसमें प्ले थी, ठीक है। अच्छा जी, ये गत्ता इस वक्त मैंने बिल्कुल ठीक दिया है। अब जब मैं पेज इसका टाइट करूँगा तो ये उस पेज का दबाव इसके ऊपर आएगा और इसका दबाव फिर होगा कागज़ के नीचे, और फिर ये जो मसला है यहाँ प्ले बनी थी इस सेंटर में वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है जी। अच्छा, अब मैं इसका पेज टाइट कर रहा हूँ। तो अभी आप देख लीजिएगा कि जो मसला मैंने आपको शुरू में दिखाया था अब वो दोबारा है या नहीं, ये आप खुद चेक कीजिएगा और कमेंट लाजमी कीजिएगा। ये देखिएगा, ये मैं पेज टाइट कर लूँ। ये ले, ठीक है जी, पेज टाइट हो गया। अब जो प्ले पहले थी वो आप देखें, हल्की सी भी 1% भी आपको जब वो प्ले इसमें अब नज़र नहीं आएगी, ठीक है जी। जो कि इस हैंडल में इस जगह पर प्ले थी वो आपको अब बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। ये इसका तरीक़ाकार होता है इसको ठीक करने का, इस हैंडल को, कि अगर इसमें इस जगह पर प्ले बन जाए तो आप जब वो कैसे इसको घर पर ठीक कर सकते हैं। अब ये जो तरीका मैंने आपको बताया ये घरेलू तरीका है, घरेलू टोटका का आप कह लें इसको, कि आप घर पर जाओ कैसे इसकी प्ले ख़त्म कर सकते हैं। बाकी जो हम करते हैं मैकेनिक, ठीक है, वो ये है कि ये जो हैंडल है ना, ये पिन है इसकी, ठीक है जी।
अब हमने इस हैंडल के अंदर पिन रख के इसके ऊपर थोड़ी के चोट लगा के इसका सुराख बिल्कुल हम इस पिन के मुताबिक एडजस्ट कर देते हैं, तो फिर ये मसला जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले लीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।